दोस्तों, इनमें से बी और सी वाला नकली सांप है और ए वाला असली सांप है। लेकिन ये क्या हुआ दोस्तों? सारे सांप तो आपस में घूमने लगे। क्या आप असली सांप को पहचान पाएंगे? अगर एक भी सेकंड के लिए आपका फोकस हटा, तो आप ये चैलेंज हार जाएंगे। दोस्तों, जिनमें भी सही आंसर बताएं, इसका फोकस 100% अच्छा माना जाएगा। अब ये सारे सांप रुक चुके हैं। अब मैं सारे आंसर बताऊं उससे पहले जिसे सही आंसर पता है, वह वीडियो को लाइक करके कमेंट में अपना आंसर बताएंगे। कॉन्ग्रेचुलेशन दोस्तों, आपने सही सांप को पहचान लिया। जिनका आंसर सी सही था, वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे।